subscribe to my channel and press the bell icon to get notified of new videos. So welcome guys, today we have the fame of Ludhiana, Pranav Nagpal with us. Let's hear it from him, how he made it big in Ludhiana. So hi, welcome Pranav. I'm good. I'm fine. So Pranav, what made you start making wines? What did inspire you? Like there are a lot of things those inspired me, but the main thing that inspired me is my Harsh Beniwal and Ashish Chanchalani. Those are the great Indian winers, as everyone know. तो उनकी वाइन्स मैं बहुत पहले से देख रहा हूँ. तो वो देखने के बाद मेरे को हुआ कि मेरे को भी बनानी है. और फ्रॉम चाइल्डहुड आई वॉज देयर इन एक्टिंग, कि मेरे को था कि एक्टिंग करनी है किसी तरह, बट आई वॉज नॉट एबल टू फाइंड अ वे कि हाउ शुड आई स्टार्ट इट. सो देर वॉज अ टाइम वैन इन 2015 वैन डब स्मैश केम एंड देर वॉज अ ट्रेंड ऑफ डब स्मैश. या सो आई मेड डब स्मैश एंड इट गॉट अ ह्यूज public, so I started making wines from that. So for those of you guys who don't know, me and Pranav used to study in the same school, and I didn't think that someone from my school would go into this because we had only non-medical and everything in that. So what made you change from commerce to wines? Like I was not interested in taking commerce, but there was a family pressure to he might know that before commerce I was there in non-medical also. Yes, for yes. 3 months. But after that I choose commerce again. So I'm doing commerce like side by side now. I'm doing BBA. Okay. I'm doing wines also. Yeah. So I'm not studying leaving study behind. I'm doing that side by side, and I'm making wines also. So how much does your family support now in making wines and all? From the beginning, how much did they support? Did they like it or did they not? Truly saying that my family don't support me in making wines, not even now and not even in previous years also. But when I started making wines, my family opposed me and said that mera dhyan hat jayega studies se and I should concentrate more on studies instead of making wines. But main kisi tarah raat ko uthke main apne room mein video shoot kar leta tha aur post kar deta tha. To means unko itna pata nahi lagne diya. But ab jab dheere dheere thoda bahut kaam chal raha hai aur badhiya ban rahe hain, to my mother is started supporting me. But my father still don't support me, and मैं hope करता हूँ कि आने वाले time में वो support करने लग जाएं. हाँ, he will also support you. Yeah. Best of luck for that. Yeah, thank you. So I heard something about you. Had some issue with Zayed Ali. हाँ. वो what happened with him? अरे यार, बहुत interesting topic है Zayed Ali वाला. Means 2-3 years back मैं Zayed Ali का fan था. मीन्स उस टाइम पे किसी की वीडियोस नहीं चलती थी, सिर्फ Zayed Ali की. हाँ, वो पाकिस्तानी वाइनर है, मीन्स वीडियोस बनाता है, तो इंडिया में भी हर जगह बस Zayed Ali का चलता था. और मैं उसका बहुत बड़ा फ़ैन था जिस तरह से वो अपनी वीडियोस बनाता था. तो एक दिन क्या हुआ, मैंने एक अपनी वीडियो बनाई थी टाइप्स ऑफ स्टूडेंट्स, और वो वीडियो बहुत वायरल हुई और मीन्स काफ़ी अच्छी चढ़ी. तो Zayed Ali ने क्या किया, मैं उस टाइम पर काफ़ी मीन्स लोअर लेवल पर था, वीडियोज़ बनाता था, अभी इतने फॉलोअर्स नहीं थे मेरे. तो Zayed Ali ने मेरा सेम टॉपिक, सेम डायलॉग्स और सेम सिचुएशन लेके अपनी वीडियो बना दी, और मेरे को क्रेडिट भी नहीं दिया. तो मैंने उसका पेज लाइक किया होता, जैसे ही उसकी वीडियो आई, अभी 4 मिनट्स हुए होंगे वीडियो आएगा, और मैंने देखी तो आई गॉट सरप्राइज दैट ही चोज माई वीडियो एंड केप्ट ऑल द डायलॉग सेम. तो मेरी एक ग्रुप बना हुआ है इंडियन माइनर्स, जिसके अंदर और भी जो वीडियोज़ बनाते हैं सारा, तो मैंने उनके साथ ये प्रॉब्लम डिस्कस की. तो उन्होंने मेरे को वे आउट बताया कि आई कैन मेक अ स्ट्राइक ऑन हिज चैनल एंड मेक अ कॉपीराइट ऑन द वीडियो. तो फेसबुक के थ्रू मैंने वो कॉपीराइट किया, और विद इन 15 मिनट्स वो वीडियो रिमूव होगी. तो अब उसने Zayed Ali ने काफ़ी पैसे लगाए हुए थे अपने वीडियो पर. तो क्या किया उसने, फिर मैंने पूछा कि अब मेरे को नेक्स्ट स्टेप क्या करना चाहिए. तो वो कहते वेट करो एंड Zayed Ali विल कॉन्टैक्ट यू. तो इंस्टाग्राम पे Zayed Ali का मेरे को मैसेज आया कि हे प्रणव, आई वांट टू टॉक टू यू एंड यू हैव मेड अ कॉपीराइट क्लेम. सो उसने अपनी जीमेल मींस स्काइप आईडी दी और कहता कि आई वांट टू टॉक टू यू लाइव. तो फिर मैंने उसके साथ लाइव टॉक किया, और उसने कहा कि मेरे बहुत पैसे लगे हुए हैं, अगर ये वीडियो रिमूव हो जाती है तो उसका बहुत नुकसान होएगा. तो उसने अपोलोजाइज भी किया और बोला कि मैं क्रेडिट डाल देता हूँ हर जगह, और नेक्स्ट टाइम से ऐसा नहीं होगा. तो जैसे कि मैं उसका फ़ैन था, तो मैंने एक्सेप्ट कर लिया जैसे वो कर रहा था. तो बस फिर मैटर ख़त्म हो गया. और लाइफ में क्या एक्सपीरियंस मिला वाइन से, क्या सीखा, क्या है आज तक अभी तक? सच बोलूँ मींस सोशल नेटवर्क से जुड़ने के बाद बहुत कुछ सीखने को मिलता है.
जो नॉर्मल लाइफ हम लीड कर रहे हैं सोशल लाइफ में जाने के बाद हमें मतलब बहुत टर्न्स आते हैं लाइफ में. सबसे पहली चीज़ जो मैंने सीखी है वो है पेशेंस. मीन्स मेरे को 2 साल हो गए हैं और बहुत ऐसे वाइनर्स हैं जो जिन्होंने मेरे साथ स्टार्ट किया था और वो मेरे से भी आगे निकल गए हैं. बट सबसे बड़ी बात है पेशेंस. मीन्स अगर आप कोई वीडियो डाल रहे हो या आप कुछ बना रहे हो तो एकदम से एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स नहीं भी आते हैं, तो सबसे बड़ी बात है पेशेंस. और सेकेंडली हार्डवर्क तो चाहिए ही. आप काफ़ी कंटेंट क्रिएटर्स आ रहे हैं आजकल यहाँ पर इंडिया में, काफ़ी राइज हो रहे हैं, तो काफ़ी कम्युनिटी बन रही है, तो क्या लगता है उनको, तो क्या मैसेज देना चाहेगा? मैंने जो आज अभी तक एक्सपीरियंस किया है, मींस जो जितने भी न्यू कंटेंट क्रिएटर्स आ रहे हैं ना, उनको सबको ये लग रहा है कि मींस उनका फटाफट पेज चढ़ जाए और वो बहुत जल्दी फेमस हो जाए. वन नाइट सक्सेस कभी नहीं आती, मैं फिर बात कह रहा हूँ. तो मैं उनको ये कहना चाहूँगा कि पेशेंस रखो और हार्डवर्क करो और अपने आइडियाज़ बनाओ. मीन्स दे आर ट्राइंग टू कॉपी अदर्स और उनका स्टाइल कॉपी कर रहे हैं, अपने स्टाइल में रहो, अपने आइडियाज़ बनाओ. और सीरियसली कह रहा हूँ, अगर हार्डवर्क करते रहोगे तो जल्दी नहीं तो कुछ टाइम तक आपको रिजल्ट्स आने शुरू हो जाएंगे. नेक्स्ट वीडियो का क्या प्लान है, कब आ रही है नेक्स्ट वीडियो? नेक्स्ट वीडियो मैंने एक म्यूज़िक वीडियो मैं सोच रहा हूँ, डिसाइड कर रहा हूँ. मीन्स उसके अंदर कंपोजर्स भी हैं मेरे पास, लिरिक्स भी आ रहे हैं, तो सोचा कि वो उसको थोड़े बड़े लेवल पे मैं लॉन्च करूँगा और लेट्स सी उस पे क्या रिस्पांस होता है पब्लिक का. और उसका जनेर मैंने कॉमेडी रखा है कि कॉमेडी सॉन्ग ही कोई निकालें. चलो, इट वाज गुड मीटिंग यू, आई होप यू सक्सीड वेल. तो बाकी मिलते तो हम रहते ही हैं, एक ही कॉलेज में हैं. सबसे बड़ी बात है कि हम एक ही क्लास में थे, तो एक ही स्कूल में थे, एक इकट्ठे पढ़ते थे, तो काफ़ी अच्छा लगता है कोई हमारे साथ अगर वो आगे बढ़े. बहुत मज़ा आता है कि जब ऐसे अपने स्कूल का ही बंदा और इतना बढ़िया दोस्त हम आपस में ऐसे इंटरेक्ट कर रहे हैं. काफ़ी मोटिवेशन मिलता है यार अगर कोई साथ में हो तो. बाकी चलो, थैंक यू फॉर कमिंग हियर, थैंक यू फॉर मीटिंग.